सुबह 3 बजे से चालू है ये बारिश, अभी तक बंद नहीं हुआ। अभी सुबह 7 बजे के बाद थोड़ा कम हुआ है। ये तो रात में बहुत ज़्यादा बारिश था। रात को जैसे बारिश हुआ वो हिसाब से अभी हम देखें तो इधर बाढ़ भी आ सकता है, लेकिन सुबह थोड़ा कम हुआ है। अभी तक बारिश हो रहा है, थोड़ा थोड़ा बारिश हो रहा है। सुबह 7 बजे के लगभग थोड़ा कम हुआ है।